जमाई यानी उबासी सुस्ती काहली की निशानी है और ये आम तौर पर सोने से पहले और उठने के बाद ज्यादा आती हैं। बाज दफा ज्यादा थकन की वजह से भी बार बार जमाई लेने का मसला लाहक होता है। वैसे देखा जाए तो जमाई बच्चा माँ के पेट से ही लेना शुरू कर देता है, यानी ये ऐसी कैफियत है जो इंसान फितरत से लेकर आता है। इस्लाम में जमाई के बारे में बयान हुआ है कि जब आप जमाई लेते हैं तो अपने मुंह पर हाथ रखें। इस दौरान मुंह पर हाथ रखना बेहद ज़रूरी है। जमाई लेने के दौरान जब मुंह पर हाथ नहीं रखा जाता तो ये दूसरों को जल्द लग जाती है। ये पास बैठे इंसान हत्ता के जानवरों पर भी बहुत जल्द असर करती है। आइए देखते हैं कि जमाई आने की क्या क्या वजूहात हो सकती हैं और ये जिस्म पर क्या असरात मुरतब करती है। दूसरों को जमाई लेते हुए कभी ना देखें। कुछ लोगों के माइंड की ये कैफियत होती है कि वो जब किसी दूसरे को जमाई लेते हुए देखते हैं तो फौरन खुद भी जमाई लेना शुरू कर देते हैं। ऐसे लोगों से दूर रहें। अगर इन पर नज़र पड़ जाए तो फौरन अपनी नज़र को उधर से हटाएं और अपनी इस आदत को चेंज करें। खून में कार्बन डाइऑक्साइड की मिकदार का बढ़ना। जब खून में कार्बन डाइऑक्साइड की मिकदार ज़्यादा हो जाती है तब खून को ऑक्सीजन की ज़रूरत होती है, लेकिन जब हम जमाई लेते हैं तो ऑक्सीजन लेने की मिकदार कम हो जाती है। बाज़ दफ़ा इंसान जब नर्वस होता है तब भी बार बार बासियाँ आती हैं। उबासी लेने के बाद इंसान जल्द अलर्ट हो जाता है, यानी खेल कूद या कोई दूसरी एक्टिविटी करने के लिए वो खुद को जल्द तैयार कर लेता है। बाज़ दफ़ा ज़्यादा उदास और मायूस रहने की वजह से भी बार बार जमाई आती है। ऐसे में खुद को तरोताज़ा रखने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा पानी का इस्तेमाल करें। पानी जिस्म को हाइड्रेट करके मूड को फ्रेश करता है, जो बार बार जमाई आने को रोकता है। जमाई दिमाग का दर्जा हरारत कंट्रोल करती है। बाज़ दफ़ा जब कोई काम करने को दिल ना चाह रहा हो, खुद को किसी काम में ज़बरदस्ती घसीट कर काम करने पर आमादा किया जाए, यानी दिल ना करने पर किया गया काम ज़्यादा मुशक्क़त तलब होता है, तो ऐसे में दिमाग का दर्जा हरारत बढ़ जाता है, जो जमाई लेने की वजह बनता है। अगर ऐसी बात है तो थोड़ी देर के लिए खुद को इधर उधर उस काम में बिजी करें जो आप करना ज़्यादा पसंद करते हैं। इस तरह ना आप बोर होंगे और ना ही बार बार जमाई आएगी। जमाई बीमारी की वजह से भी पैदा हो सकती है। मेडिकल साइंस के मुताबिक ज़्यादा जमाई आना हार्ट अटैक, जिस्म में थायराइड हार्मोन्स कम बढ़ने पर ऐसा होता है। ज़्यादा मेडिसिन के इस्तेमाल की वजह भी हो सकती है। नींद पूरी ना होने की वजह से, जिस्म में वीकनेस की वजह से और डिप्रेशन की वजह से बार बार जमाइयाँ आती हैं। उम्मीद करती हूँ आज की जानकारी आपको बेहद पसंद आई होगी। बहुत जल्द मिलेंगे कुछ और ख़ास जानकारियों के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान।